No, earlier I have already explained the Kruskal algorithm and what are the minimum spanning tree. Now in this video I will explain Prem's algorithm and the working mechanism of Prem's algorithm. So briefly, what is a spanning tree? It is a acyclic subgraph. It means the graph which is derived from capital G and cover all the vertices of that graph without any cycle. So suppose the graph is G, so we can design another graph T1, which is a subset of G, which covers all the vertices without any cycle. We can also drive like this. This is another graph, and we can also drive like this. So there are several possibilities. Okay, so this is T3. So T1 is a subset of capital G without any cycle. T2 is also a subset of capital G, and T3 is also a subset of capital G. So these are spanning tree. Now, what is the minimum spanning tree? So suppose we have a weighted graph. Now I want to create a spanning tree for graph G such that the sum of weights of tree edges is minimum, is as small as possible. So such a tree is called a minimum spanning tree. For example, there are four vertices and six edges. So we can drive like this. So this is 6, 5, 3. You can see here. Okay. So the total cost of tree T1 is 14. Now we can also drive like this. Okay. This is 2, 6, 3. So the total cost of tree 2 is 11. Okay. So we can also drive like this. Weights are 2, 4, 3. This is 2 and this is 4 and this is 3. T3 is also a subset of G and the total cost is 9. So among these trees, the cost, minimum cost is 9. So this tree is called a minimum spanning tree. Now come to the Prim's algorithm. So there are two methods. The first method is a Kruskal, जो कि हमने पिछले वीडियो में एक्सप्लेन किया था. Now in this video, I will explain the Prim's algorithm for creating a minimum spanning tree. So suppose the given graph is capital G, which is a collection of set of vertices and set of edges, capital V and capital E, and we want to construct a minimum spanning tree, capital T, which is also a collection of vertices and edges. Capital S is the set of vertices for minimum spanning tree. So it will be equal to V at last. And capital A is a set of edges. तो यहाँ पे जो edges होंगी वो यहाँ से कम होंगी. Okay? Because अगर cycle यहाँ पर है तो उसको हमें remove करना होगा. So in step number one, we will choose any starting vertex small a from a given graph. Capital V से हम एक vertex को choose करेंगे, starting vertex. Now that vertex will add into a S. In initially S is empty, capital A is also empty. So S में पहला element आया जो आपने starting vertex choose किया था, that starting vertex will be treated as a root of that minimum spanning tree. It means small a will be the root. Okay. Now, and set capital A is a empty set. Okay, there is no edge right now क्योंकि अभी तो tree span होना शुरू हो रहा है. आपने सिर्फ और सिर्फ एक node को choose किया है. Okay, वहां से tree span होना start होगा. Now, in step number two, find the cheapest edge from capital E such that one end point is in capital S. जो आप tree बना रहे हैं उसका एक end point यहां पर होना चाहिए, and another end point उस एज का कहां पे V minus S से belong करना चाहिए. So V minus S mean what? क्योंकि आप एक vertex को already दे चुके हो, उसको subtract करने के बाद जो remaining vertices बचेंगे वहां से एक और पहला जो है वो starting, उनमें जो cheapest होगा वो आप वहां से select करेंगे.
ओके सो लाइटेस्ट एज को यहाँ से यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे. सो दिस इज द ग्रीडी अप्रोच ऑल्सो, कि आप हमेशा चीपेस्ट एज को ही यहाँ पर भी आप सिलेक्ट कर रहे हैं. नाउ एट दिस एज जो आपने यहाँ से चीपेस्ट एज को सिलेक्ट किया था उसको सेट ए में एड करेंगे, बिकॉज कैपिटल ए इज द सेट ऑफ एजेस फॉर स्पैनिंग ट्री जो कि अभी एम्प्टी है. सो एड दिस एज, फॉर एग्जाम्पल दिस इज स्मॉल ए बी, आपने यहाँ से ए चूज किया था और दूसरा एंड आपको बी मिलता है. सो दिस एज विच इज द पार्ट ऑफ कैपिटल ई वेयर स्मॉल ए इज बिलोंग टू कैपिटल एस, ओके जो स्पैनिंग ट्री में आपने एड कर दिया, एंड स्मॉल बी इज बिलोंग टू वी माइनस एस. ओके नाउ आफ्टर दैट एड अनदर एंड पॉइंट, जो उसका दूसरा एंड पॉइंट था ए ऑलरेडी आप इंक्लूड कर चुके थे अपने वर्टिसेस के सेट में. सो स्मॉल बी को भी आप एड कर लीजिए. सो यू कैन राइट लाइक दिस, कैपिटल एस इज इक्वल टू कैपिटल एस यूनियन बी, ओके वेयर बी इज द पार्ट ऑफ वी माइनस एस. सो दिस बी इज ऑल्सो इंक्लूडेड इन दिस सेट. स्मॉल ए ऑलरेडी इसमें इंक्लूड हो चुका था, स्मॉल बी अभी आपने इसको इंक्लूड किया है. और ये प्रोसेस आप कंटिन्यू रखेंगे, आपका ट्री स्पैन होगा, बढ़ेगा धीरे धीरे. ओके सो राइट नाउ स्टार्टिंग में तो एक ही वर्टेक्स था, अब आपके पास दो वर्टिसेस हैं. सो चेक वी माइनस एस इज एम्प्टी और नॉट. इफ वी माइनस एस नॉट एम्प्टी देन वंस अगेन गो टू स्टेप नंबर टू. ओके अब आपको वो सारे सेट ऑफ वर्टिसेस देखने हैं जिनका एक पॉइंट जो है कैपिटल एस से बिलोंग करता है, अनदर पॉइंट वी माइनस एस से बिलोंग करता है, उनमें जो चीपेस्ट होगा वो आप इसमें इंक्लूड करेंगे उस एज को, और उसके एंड पॉइंट को एस में इंक्लूड करेंगे. सो प्रोसेस विल कंटिन्यू. सो एट लास्ट इफ वी माइनस एस इज एम्प्टी देन स्टॉप एंड आउटपुट विल बी अ मिनिमम स्पैनिंग ट्री कैपिटल टी, जो आपने यहाँ पे एस अपडेट किया, जो आपने कैपिटल ए को अपडेट किया है. So the collection of these two things will be a minimum spanning tree. So these are the steps. Now come to the example, the working method. Now let us assume there are set of vertices and set of edges. So according to Prim's algorithm, आपको minimum spanning tree को drive करना है. So start set of vertices. There are 7 vertices A, B, C, D, E, F, G, and total edges is 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So these are the weights 4, 10, 6, 1, 8, like that. So minimum spanning tree, this is the original graph, and a minimum spanning tree right now, nothing, that is empty. Where capital S is the set of vertices for minimum spanning tree, jo ki abhi khali. And capital A is a set of edges of minimum spanning tree, वो भी अभी empty है. So capital S is empty, capital A is also empty. Now come to here, मैंने उसी diagram को दोबारा से यहाँ बनाया है. And my algorithm, set of vertices, set of edges, and the algorithm is this one. Okay. So now construct a table. आप एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से एक टेबल कंस्ट्रक्ट करें फुली एक्सप्लेनेशन के लिए. द फर्स्ट कॉलम सेट ऑफ मिनिमम स्पैनिंग ट्री, सेट ऑफ वर्टिसेस, ठीक है, कैपिटल एस मिनिमम स्पैनिंग ट्री के वर्टिसेस के लिए कॉलम, वी माइनस एस आप एक एक करके वर्टिसेस को यहां से यहां देंगे तो ये धीरे धीरे कम होता जाएगा, दैट इज वी माइनस एस. वी इज द ओरिजिनल सेट ऑफ वर्टिसेस जो ग्राफ में दिया हुआ है, दैट वन. Now, capital A is the set of edges for minimum spanning tree, okay? And this column, the fourth column, it is a minimum edge xy, जो कि graph में minimum जो भी edge होगा वो यहाँ पे हम लिखेंगे, जिसका एक end point जो है xy का, small x is belong to this one and y is belong to this area. एक point यहाँ से belong करेगा, second point यहाँ से belong करेगा, उसमें जो cheapest होगा हम उसको यहाँ पे add करेंगे. And this is the actual picture, जो भी ग्राफ होगा. सो राइट नाउ दिस इज द होल ग्राफ, मैंने यहां से कॉपी किया इसको. नाउ स्टार्टिंग
capital S is empty. Okay, now add small a into it. हम spanning tree को start करते हैं small a से. Okay, let us assume कहीं से भी कर सकते हैं, हमारे question में या हम choose कर रहे हैं, that is small a is the first point. So small a will be the root of that spanning tree. So it is small a. Okay, आपने एक चूज किया, यहाँ पे हमने इसको रेड कलर से किया. नाउ वी माइनस एस, तो टोटल नंबर ऑफ वर्टिसेस वाज 7. राइट नाउ आपने एक माइनस किया, सो टोटल वर्टिसेस 6. अब आपको एजिस सिलेक्ट करनी है, चूज करनी है, जिसका एक एंड पॉइंट यहां पर और दूसरा एंड पॉइंट यहां पर होना चाहिए. तो सी इन द पिक्चर, रेड कलर में स्मॉल ए और ब्लू कलर में जो एजेस हैं जो कनेक्ट करती हैं, देयर आर ओनली टू, जो कि येलो कलर से आप देख रहे होंगे, दैट इज 4 and 8. सो द मिनिमम इज 4, दैट इज ए बी. तो सेलेक्ट दिस वन एंड ड्रॉप अनदर वन. ओके, इसको आप कैपिटल ए में ऐड कर लीजिए. राइट नाउ कैपिटल ए इज एम्प्टी, इट इज ए सेट ऑफ एजेस फॉर मिनिमम स्पैनिंग ट्री, आपने ऐड किया. एंड अनदर एंड पॉइंट That is a small b, उसको आप add करेंगे set of vertices. So it is red. Next diagram, next page के ऊपर जाते हैं. This is red right now. Here initially small a, add small b also here. So it is a comma b, two elements in this set. Now v minus s becomes, आप इसमें से two और minus कर रहे हैं. So right now you have only 5 vertices here. ओके, अकॉर्डिंग टू एल्गोरिथम जो नीचे लिखा हुआ है, ओके, सो चूज दोज एजेस विच वन एंड पॉइंट इज बिलोंग टू कैपिटल एस, अनदर एंड पॉइंट बिलोंग टू दिस सेट ऑफ वर्टिसेस. सो आप देखेंगे ए और बी जो रेड कलर से हैं और जो ब्लू कलर से हैं, इनके बीच में कनेक्ट करने वाले कितनी एजेस हैं, जो येलो कलर से मैंने किया है. So there are 4 edges, 8, 9, 8, 10. So who is minimum? There are 2 minimum, AC and BD. This one and this one. So you can choose anyone, no issue. So right now I am choosing AC. So AC ko choose karke jo already usme ek edge aa chuka tha, that was AB, usko add on kiya. So now this set, aapne isko yahan pe isko dark kar diya aur बाकी को रिलीज कर दिया, ब्लू कर दिया दोबारा से. सो राइट नाउ दिस सेट हैव टू एलिमेंट्स, टू एजेस, ए बी एंड ए सी. ओके, नाउ द एंड पॉइंट दैट इज सी, उसको हम यहां पर ऐड करेंगे. सो अपने टेबल को आगे बढ़ाया हमने. सो यू हैव ऑलरेडी टू एलिमेंट, के फिर से डायग्राम यहां पे कॉपी कर लिया. यू हैव ओनली टू एलिमेंट्स, यूनियन किया C, this one. Okay, so you have 3 elements. Now V minus S becomes only 4 element, D, E, F, G. So red color में देखते हैं, वो आपके spanning tree का हिस्सा है, blue color जो है वो आपका graph का हिस्सा है. So select the cheapest, जिनका एक end point यहां से belong करना चाहिए capital S से, another end point जो है वो blue color से belong करना चाहिए. So how many possibilities? There are 4 possibilities. You can't B or C को कनेक्ट नहीं कर सकते, बिकॉज B और C बिलोंग टू द सेम फैमिली, कैपिटल S से बिलोंग करते हैं, राइट? सो एक एंड पॉइंट यहां पर और दूसरा ब्लू में, पहला रेड में. सो 10, 8, 2, 1. सो CF is मिनिमम. आप इसको डार्क कर दीजिए रेड कलर से, आपका स्पैनिंग ट्री धीरे धीरे ग्रो करता है. उनको रिलीज कर दीजिए, बाकी जो आपने चूज किए थे. नाउ यू हैव टू एजेस. Now one more edge is also connected here. So right now you have 3. Okay, and another endpoint, that is F. F ko hum capital S mein connect karenge. So right now we have this one. Now this is the original algorithm. ABC, now add F is here. So right now there are 4 elements in this set, and V minus S is have only 3 elements. So dheere dheere ye reduce hote ja rahe hain number of elements. Right now DEG. So select the cheapest edge
the which one endpoint is in a red circle and another endpoint in a blue circle. So there are 1, 2, 3, 4, 5, 6 possibilities. Okay. So इनमें मिनिमम कौन है 10, 8, 2, 9 और 2 में. सो देर आर टू मिनिमम सी डी एज वेल एज एफ जी. यू कैन चूज एनी वन. सो हम यहाँ पे सी डी को मिनिमम चूज करके यहाँ पे इसको कनेक्ट किया और एजेस के सेट में एड कर दिया. नाउ प्रीवियसली यू हैव 3 एलिमेंट्स. नाउ एड सी डी इज ऑल्सो देयर. सो यू हैव राइट नाउ 4 एलिमेंट्स. ओके. नाउ अनदर एंड पॉइंट दैट वॉज डी, उसको हम यहाँ पे कनेक्ट करेंगे. सो अपने टेबल को आगे बढ़ाते हैं. सो यू हैव 4 एलिमेंट्स. इसको कॉपी किया. ओके. ये इसलिए करते हैं सो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप एक्सप्लेन करते हैं सो आपको डायग्राम दोबारा से भी यहाँ पे बना सकते हैं. सो ए बी सी एफ यूनियन डी, आपने डी को भी यहाँ पे एड ऑन किया. सो राइट नाउ स्पैनिंग ट्री ग्रो होता है, उसके सेट ऑफ वर्टिसेस जो है 5 हो गए एंड वी माइनस हैव ओनली 2 वर्टिसेस. ओके. इसको माइनस किया यहाँ पर. नाउ सेलेक्ट चीपेस्ट एज अमंग 4 एजेस. द फर्स्ट एंड पॉइंट इज फ्रॉम रेड, अनदर एंड पॉइंट इज फ्रॉम ब्लू. ओके. सो 10, 7, 5, 2. सो मिनिमम इज 2, दैट वॉज एफ जी. ओके. नाउ एड इन द इन दिस सेट वेयर ऑलरेडी 4 एलिमेंट्स आर देयर, 4 एजेस आर देयर. So include FG is also there. So right now 5 edges. Okay. And another endpoint is G is also included in this set. So now this graph is here. Now this is the algorithm. Okay. So A, B, C, F, D already union kiya aapne G ko. So right now you have 6 vertices. Now V minus F S is only one element, that is E. So select the cheapest edge from those जिनका एक हिस्सा जो है capital S family से belong करेगा, दूसरा V minus S that is E से belong करेगा. So there are 4 possibilities again, 10, 7, 5, 6. इनमें minimum कौन है, that is a 5. तो सेलेक्ट एफ ई. ओके. इसको आप डार्क कर दीजिए, बाकी को रिलीज कर दीजिए. राइट. अनदर एंड पॉइंट एफ ई को हम इंक्लूड करेंगे कैपिटल ए में. सो कैपिटल ए ऑलरेडी हैव 5 एलिमेंट्स, यूनियन किया एफ ई. सो राइट नाउ हेयर 6 एजेस. नाउ अनदर एंड पॉइंट ई, इसको इंक्लूड करेंगे सेट कैपिटल एस में. टेबल को आगे बढ़ाते हैं. सो टोटल नंबर ऑफ वर्टिसेस रेड कलर में आप देख रहे होंगे, दैट इज 7. सो 5 इज 6 इज ऑलरेडी देयर. यूनियन किया है ई को. सो दिस इज ए बी सी एफ डी जी ई वी माइनस एस. सो दिस सेट माइनस विद इटसेल्फ, इट इज इक्वल टू एम्प्टी सेट, दैट इज 5. सो वेन एवर वी माइनस एस इज 5, देन डू नथिंग. सो वट एवर ऑन द राइट हैंड साइड, दिस इज ए मिनिमम स्पैनिंग ट्री. सो ये मेथड था मिनिमम स्पैनिंग ट्री को क्रिएट करने का अकॉर्डिंग टू प्रिम्स एल्गोरिथम. सो थैंक यू सो मच.